यते मधुनी नव्या युगा माणसहता झडतो वटवृक्षा विशालतेचा मोहन भाला पडतो जयते मधुनी नव्या युगा माणसहता तो आरे वटवृक्षा विशालतेचा विशालते सा मोहनफाला पडतो प्रयते मधुनी नव्यानुगा कर्मवीरं च ज्ञानपीठ हे शक्तिपीठ ही ठरते आहुफुला समानते से, समान से तत्त्वमानसि मुरते आहे धर्म जाति च पादगान्धि मूल्यमानवि आहे रयते मधुनी नव्या युगाचा मानुस आता झडतो आहे मोठं वृक्षाचा विशाल देसा मोहना फाळा पडतो आहे रयते मधुनी नव्या युगाचा लेणी मोडुन लक्ष्मी वहिनी झाली आई कमवा आणी शिका मंत्र हा करुणाईला प्रेरक होई स्वावलंबी पेठ होई ध्यान साधना कर दो तो आये रहते मधुनि नव्या मानु साता छो तो आए वटाचा विशाल देता मोहन पडतो पढ़ रयते आए संत हरी बाबा को प्रणाम करता हूँ जिन्होंने ऐसा विद्यालय दिया है और यहाँ के सारे जो है शिक्षक और चेयरमैन सभी को बहुत बहुत हृदय से हार्दिक धन्यवाद कि इस तरह के प्रोग्राम और आज समाज को ज़रूरत है समाज में आज नौकरियां बहुत कम हैं लोगों को जो है रोजगार के लिए परेशान होना पड़ रहा है आप एक रोज़गार की शिक्षा पढ़ाई के साथ साथ रोजगार की शिक्षा यहाँ पे दे रहे हैं ये बहुत महत्वपूर्ण है आज के युग में नौकरी करने वाला 60 साल में किसी भी साल को सर पे हो इवन सेक्रेटरी के पे हो ना हाइएस्ट पोजिशन पर हो रिटायर्ड होने के बाद वो एक जो है चपरासी की भी नौकरी नहीं दे सकता है लेकिन आपने रोजगार का शुरू किया तो जब आप साठ साल के उम्र में होंगे तो आपका जो रोजगार छोटा होगा वो तो बहुत बड़ा हो जाएगा इस ये एक बहुत बड़ी चीज़ आपने शिक्षा दी दूसरा मैंने यहाँ पे देखा कि बच्चों को कैसे अकाउंटिंग करना है क्या है अभी से उनको ज्ञान हो रहा है ब्रांडिंग कैसी की जा सकती है उसका भी ज्ञान और इसमें हम तो गायकवाड़ जी को बहुत बहुत धन्यवाद दूंगा कि इन्होंने सबसे ज़्यादा इसमें मेहनत किया है कि इन्होंने सारे को एक ड्यूट पे जोड़ा है और किस तरीके से लोग बिजनेस में जाके अपना ग्रोथ कैसे कर सकते हैं अकाउंट कैसे कर सकते हैं एंजॉय भी कर रहे हैं ये बहुत बहुत, बहुत जो है हम हृदय से धन्यवाद देते हैं सारे संस्था को सबको और जहाँ तक रोटरी क्लब का ध्यान है और हम लोग रोटरी की तरफ से आप लोगों को जितना ज़्यादा से ज़्यादा हो सकता है कोशिश करते हैं कि हम ये जै, जै, जैसी भी जरूरत होती है हम हमेशा मदद करने के लिए तैयार रहते हैं जितना हम लोगों से हो सकता है और रोटरी और आप लोगों का सहयोग बहुत अच्छा है कि आपके इंट्रेक्ट क्लब ने भी बहुत अच्छा काम किया है और हमारे डिस्ट्रिक्ट में नाम लिया है और इस साल भी हम उम्मीद करते हैं कि आप जो है कुछ ऐसा करेंगे कि पूरे इंटरनेशनल में नाम हो इस तरह के कुछ काम करेंगे और बच्चों जो जो मैंने पहले बताया था कुछ लोगों से मैंने अभी पूछा कि आप लोगों ने पेड़ लगाए या बच्चों को अपने पेरेंट्स को सिखाया है तो उन्होंने कहा हाँ मैंने सिखाया है इस तरह से जो आपने काम किया है उसके लिए सहृदय से बहुत बहुत धन्यवाद धन्यवाद अब नासिक गौर का मेंबर हूँ मेरा नाम सौमित्री दास है आज पांगरी में ये जो संत हरि बाबा विद्यालय में हम आके बहुत खुश हैं मुझे बासठ साल है उम्र मैं आज मेरा बचपन में खो गया ऐसा लगता है और मेरा जो मित्र आज आ नहीं पाए हैं उनके लिए मुझे दुख होता है कि उन्होंने बहुत बड़ा चीज मिस किया सही मायने में स्कूल में आने के बाद में जो स्कूल का जो बच्चों का चहचहट वो आज मुझे बहुत दिनों के बाद अनुभव ने मिला मुझे बहुत खुशी हूँ मैं खुश हूँ आज मुझे बहुत खुशी मिली और सबसे बढ़िया चीज़ है स्कूल ने जो उपक्रम आज इधर लेके आए हैं उसमें आज के स्थिति में सिर्फ नौकरी करने के उद्देश्य में पढ़ना उससे अलावा और कुछ सीखना जो है वो आज स्कूल ने बच्चों को सिखा रहा है सारे बच्चे आज कुछ ना कुछ स्टॉल लगाए हैं और उस स्टॉल में बिक्री खरीदी का पूरा जो तत्व है वो तत्व उनको आज आत्मसात कर रहे हैं आगे जाके उनको ये अपने जीवन में ये अनुभव उनको कुछ ना कुछ जगह पे काम में आएगा ये बहुत बड़ा सीख है उनको सिर्फ स्कूल में जो किताबी पढ़ाई वो पढ़ाने के बावजूद वा, वा, ये जो पढ़ाया जा रहा है ये बहुत अच्छा उपक्रम है मैं पूरा विद्यालय विद्यालय के जो मैनेजमेंट और विद्यालय के शिक्षकगण और सर्वोपरी गायकवाड़ साहब का मैं बहुत बहुत आभार हूँ आभार मानता हूँ और नासिक रोड रोटरी क्लब का पांगरी विद्यालय के साथ ऐसे ही रिश्ता रहेगा ये मैं आशा रखता हूँ जय हिंद जय महाराष्ट्र आज कहीं माना उसका आनंद भेटला खरोखर आनंद मिला हुआ है आणि सगळ्यात चांगलं आवडलं की बाजूच्या शाळेला पण तुम्ही बोलवून घेतलं आहे त्यांच्या मुलांना हा कार्यक्रम बघायला भेटतो आहे आणि पार्टिसिपेट करू शकतात ते सगळ्या गावकरांकडून चांगला उत्साह दिसतो आहे आणि मुलांना नक्कीच या ट्रेनिंगचा फायदा होईल कोणी घरी नेला आणलेलं विकायला कोणी बनवून बनवून स्वतः विकताय ते बघून अतिशय आनंद झाला आरे बाबा विद्यालय पांघरी बुतो या शाळेमध्ये आज आनंद मेळा साजरा होत आहे आणि आनंद मेळा साजरायच्या करण्याकरता या ठिकाणी रोटरी क्लब नाशिक रोड यांचे सर्व पदाधिकारी हादर झालेले आहेत त्यानंतर पालक हाजर झालेले विद्यार्थी हाजर झालेले त्यानंतर सर्व विद्यार्थ्यांनी या ठिकाणी सत्तेचाळीस स्टॉल मांडलेले आणि सत्तेचाळीस स्टॉलच्या माध्यमातून भाजीपाला विक्रीपासून तर नवनवीन पदार्थ या ठिकाणी बनवलेले खाद्य खाण्याचे आणि त्यामुळं विद्यार्थ्यांना व्यावसायिक शिक्षण मिळणार आहे आणि या व्यावसायिक शिक्षण भविष्यामध्ये विद्यार्थ्यांच्या दडणघडणीमध्ये निश्चित उपयोगी पडेल हा आनंद मेळा साजरा करण्याकरता शिक्षकांनी जे परिश्रम घेतलेले ते अतिशय चांगले परिश्रम घेतलेले त्यानंतर या ठिकाणी पालकांचा अतिशय मोठा सहभाग आहे विद्यार्थ्यांचा सहभाग आहे आणि ग्रामस्थांचा सहभाग आहे असाच आनंद मेळा या ठिकाणी साजरा होतो याचा मला सर्वांना तुमच्या वतीने मला आनंद आहे या ठिकाणी रोटरी एक क्लब जो नाशिक रोड आहे तर त्या संचे सर्व पदाधिकारी या ठिकाणी आले आणि त्यांनी आनंद मेळामध्ये प्रत्यक्ष भाग घेतला आणि या ठिकाणी प्रोत्साहन दिलं आम्हाला सर्वांना विद्यार्थ्यांना शिक्षकांना आणि पालकांना त्यांचे पण मी या ठिकाणी आभार व्यक्त करतो धन्यवाद